हेलो दोस्तों, कोई भी मदरबोर्ड में सीपीयू कैसे इंस्टॉल करते हैं, चलिए सीखते हैं। प्रोसेसर और मदरबोर्ड की त्रिभुजाकार मार्क किस कोने में है, पहले कंफर्म कीजिए। फिर मदरबोर्ड सॉकेट अनलॉक करके सीपीयू त्रिभुजाकार मार्क वाला कोने में इंस्टॉल करके लॉक कर दीजिए। फिर सीपीयू कूलर सेटिंग करके कूलर लॉक कर दीजिए। बस आपका सीपीयू इंस्टॉल रेडी हो जाएगा।